हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक हेल्प। फ्रेंड्स, आज इस ट्यूटोरियल में हम लोग एक अर्थक्वेक डिटेक्टर सर्किट बनाना सीखेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं और इस सर्किट को बनाना सीख लेते हैं। देखिए दोस्तों, आज हम इस सर्किट को बनाना सीखेंगे। दोस्तों ये एक अर्थक्वेक डिटेक्टर सर्किट है। फ्रेंड्स, ये सर्किट 9 वोल्ट पावर सप्लाई से काम करेगा। और फ्रेंड्स देखिए, सर्किट में मैंने यहां पर एक पाइजो स्पीकर लगाया है। दोस्तों वाइब्रेशन होते ही ये सेंसर उसे डिटेक्ट कर लेगा और ये सर्किट एक्टिवेट हो जाएगा। और दोस्तों सर्किट एक्टिवेट होते ही ये बजर बजने लगेगा और ये एलईडी जलने लगेगा। तो दोस्तों ये सर्किट ऐसे काम करेगा। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम इस सर्किट को बनाना सीख लेते हैं। दोस्तों इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा ऐसा एक ब्लैंक पीसीबी बोर्ड का टुकड़ा। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा 2 पीस तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों अब हमें एक तार सर्किट के ऊपर की तरफ ऐसे सोल्डर कर लेना है। तो दोस्तों ये एक लाइन जैसा हो जाएगा। तो दोस्तों ये लाइन हो गया इस सर्किट का नेगेटिव लाइन। उसके बाद फ्रेंड्स अब हमें दूसरा तार सर्किट के नीचे की तरफ ऐसे सोल्डर कर लेना है। तो दोस्तों ये भी एक लाइन जैसा हो जाएगा। तो दोस्तों ये लाइन हो गया इस सर्किट का पॉजिटिव लाइन। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक 555 टाइमर आईसी। दोस्तों देखिए इस आईसी में टोटल 8 पॉइंट्स है। और फ्रेंड्स देखिए आईसी में यहां पर ये जो कटा हुआ भाग है, इसके ठीक पास में देखिए एक राउंड सर्कल सा एक निशान है। इसके ठीक पास में ये जो सारे पॉइंट्स है ये है 1 नंबर से लेके 4 नंबर तक। और फ्रेंड्स आईसी के इस साइड में ये जो सारे पॉइंट्स है ये है 5 नंबर से लेके 8 नंबर तक। और दोस्तों ये जो 8 नंबर पॉइंट है ये है इस आईसी का पॉजिटिव पॉइंट। और फ्रेंड्स ये जो 1 नंबर पॉइंट है ये है इस आईसी का नेगेटिव पॉइंट। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें आईसी को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लगाने के बाद इसे हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें आईसी का जो 1 नंबर पॉइंट है उस पॉइंट को हमें सोल्डर करना है डायरेक्ट नेगेटिव लाइन के साथ। उसके बाद आईसी का 8 नंबर पॉइंट हम लोग डायरेक्ट पॉजिटिव लाइन के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें आईसी का 6 नंबर और 7 नंबर पॉइंट हमें एक साथ ऐसे सोल्डर कर लेना है। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक 1 ohm रजिस्टर। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस रजिस्टर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लगाने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक 10 UF 63 वोल्ट कैपेसिटर। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस कैपेसिटर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। और फ्रेंड्स देखिए, इसका जो नेगेटिव पॉइंट है ये है नीचे की तरफ और जो पॉजिटिव पॉइंट है ये है ऊपर की तरफ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहां पर जो 1 ohm रजिस्टर हमने लगाया है, अब हमें उस रजिस्टर का एक पॉइंट सोल्डर करना है डायरेक्ट पॉजिटिव लाइन के साथ। उसके बाद रजिस्टर का दूसरा पॉइंट हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, यहां पर जो 10 UF कैपेसिटर हमने लगाया है, अब हमें उस कैपेसिटर का जो पॉजिटिव पॉइंट है उस पॉइंट को हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए यहां पर 1 ohm रजिस्टर का एक पॉइंट जो हमने सर्किट के साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद कैपेसिटर का नेगेटिव पॉइंट हम लोग डायरेक्ट नेगेटिव लाइन के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक तार का टुकड़ा। उसके बाद फ्रेंड्स अब हमें इस तार को सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए यहां पर 10 UF कैपेसिटर का पॉजिटिव पॉइंट और 1 ohm रजिस्टर का एक पॉइंट जो हमने एक साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए यहां पर आईसी का 6 नंबर और 7 नंबर पॉइंट जो हमने एक साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक 2.2 ohm रजिस्टर। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस रजिस्टर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लगाने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस रजिस्टर का एक पॉइंट सोल्डर करना है डायरेक्ट पॉजिटिव लाइन के साथ।
उसके बाद रजिस्टर का दूसरा पॉइंट हम लोग ऐसे मोड़ देंगे। मोड़ने के बाद इस पॉइंट को हम लोग आईसी के 2 नंबर पॉइंट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक 220 ओम रजिस्टर। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस रजिस्टर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। लगाने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस रजिस्टर का एक पॉइंट सोल्डर करना है आईसी के 3 नंबर पॉइंट के साथ। उसके बाद रजिस्टर का दूसरा पॉइंट हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक BC547 ट्रांजिस्टर। फ्रेंड्स देखिए, यह है इसका एमिटर पॉइंट, यह है इसका बेस पॉइंट और यह है इसका कलेक्टर पॉइंट। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें ट्रांजिस्टर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। और फ्रेंड्स देखिए, ट्रांजिस्टर का जो कटा हुआ भाग है यह है इस साइड में और जो राउंड पोर्शन है यह है इस साइड में। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें ट्रांजिस्टर का जो बेस पॉइंट है उस पॉइंट को हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए, यहां पर 220 ओम रजिस्टर का एक पॉइंट जो हमने सर्किट के साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद ट्रांजिस्टर का एमिटर पॉइंट हम लोग डायरेक्ट नेगेटिव लाइन के साथ सोल्डर कर देंगे। उसके बाद ट्रांजिस्टर का कलेक्टर पॉइंट हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक छोटा बजर। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस बजर को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। और फ्रेंड्स देखिए, बजर का जो पॉजिटिव पॉइंट है यह है ऊपर की तरफ और जो नेगेटिव पॉइंट है यह है नीचे की तरफ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें बजर का जो पॉजिटिव पॉइंट है उस पॉइंट को हमें सोल्डर करना है डायरेक्ट पॉजिटिव लाइन के साथ। उसके बाद बजर का नेगेटिव पॉइंट हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक छोटा सा तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों, अब हमें इस तार को बजर के नेगेटिव पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक रेड कलर का एलईडी बल्ब। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें इस एलईडी को सर्किट में ऐसे लगा लेना है। और फ्रेंड्स इसका जो पॉजिटिव पॉइंट है यह है ऊपर की तरफ और जो नेगेटिव पॉइंट है यह है नीचे की तरफ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें एलईडी का जो पॉजिटिव पॉइंट है उस पॉइंट को हमें सोल्डर करना है डायरेक्ट पॉजिटिव लाइन के साथ। उसके बाद एलईडी का नेगेटिव पॉइंट हम लोग ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पॉइंट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा एक पाइजो स्पीकर। दोस्तों यह स्पीकर आपको आसानी से किसी खराब इलेक्ट्रॉनिक्स खिलौने से आपको मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, अब हमें लेना पड़ेगा 2 तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों, अब हमें ये 2 तार सेंसर के 2 पॉइंट के साथ ऐसे सोल्डर कर लेना है। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें सेंसर को सर्किट में ऐसे लगा देना है। लगाने के बाद फ्रेंड्स देखिए, इसे हम लोग सर्किट के साथ सोल्डर कर देंगे। सोल्डर करने के बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा 2 पीस तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों, अब हमें एक तार सेंसर के इस पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हम लोग डायरेक्ट नेगेटिव लाइन के साथ सोल्डर कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, अब हमें लेना पड़ेगा दूसरा तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों, अब हमें इस तार को सेंसर के इस पॉइंट के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद उसी तार को हमें सोल्डर करना है। फ्रेंड्स देखिए, यहां पर आईसी का 2 नंबर पॉइंट और 2.2 एम रजिस्टर का एक पॉइंट जो हमने एक साथ सोल्डर किया है उस पॉइंट के साथ। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए, अब हमें लेना पड़ेगा 2 तार का टुकड़ा। उसके बाद दोस्तों, अब हमें एक तार डायरेक्ट नेगेटिव लाइन के साथ सोल्डर करना है। उसके बाद दूसरा तार हम लोग डायरेक्ट पॉजिटिव लाइन के साथ सोल्डर कर देंगे। तो दोस्तों, ये 2 तार हो गया इस सर्किट का पावर सप्लाई का 2 तार। ये है नेगेटिव तार और ये है पॉजिटिव तार। तो दोस्तों, ये सर्किट कंप्लीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम इस सर्किट का सर्किट डायग्राम एक बार देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, ये है इस सर्किट का सर्किट डायग्राम। इसे आप लोग ध्यान से देख लीजिए। तो दोस्तों चलिए अब हम इस सर्किट को चेक करके देखते हैं।
तो दोस्तों चलिए अब हम इस सर्किट को चेक करके देखते हैं। फ्रेंड्स देखिए, इस सर्किट के साथ मैंने यहां पर एक 9 वोल्ट बैटरी कनेक्ट किया है। तो चलिए अब हम इस सर्किट को चेक करके देखते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग बहुत ही आसानी से अपने घर में एक 8 क्विक डिटेक्टर सर्किट बना सकते हैं। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को जरूर ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलिए। तो दोस्तों आज इतना ही। आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।